गाइस और आज मैं आप लोग के लिए पार्ले कंपनी का मजेलो टेस्ट वाला चॉकलेट को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ गाइस। इसका एमआरपी है 50 रुपीज़ गाइस, देख सकते हैं आप लोग। और इसमें इतने सारे फ्लेवर्स हैं, लीची, वाटरमेलन, बनाना, गावा, एप्पल। तो गाइस हम लोग चलिए इसको फाड़ते हैं गाइस। तो गाइस देखिए हम लोगों ने फाड़ लिया। देखिए गाइस इसमें ब्लू, येलो, रेड, ग्रीन और गाइस यहाँ पर गाइस लिखा हुआ है 5 फ्लेवर्स में, लेकिन यहाँ पर दिया गया है गाइस सिर्फ 4 ही फ्लेवर, आप देख सकते हैं गाइस। और बाकी इसमें नहीं है गाइस एक और फ्लेवर। तो चलिए गाइस हम लोग सबसे पहले ग्रीन वाले को एक को फाड़ कर टेस्ट करा देते हैं गाइस। वाह गाइस अमेजिंग का चॉकलेट लग रहा है, तो खाते हैं गाइस। गाइस ये बहुत टेस्टी है। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग वीडियो, बाय।